तो यार देखो, एक मीटिंग थी जिसमें रतन टाटा जी भी थे। उस मीटिंग में एक सवाल पूछा गया कि एक BMW को ख़रीदने में आपको कितना टाइम लगेगा। तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 6 महीना, साल भर। बट रतन टाटा जी ने जवाब दिया कि मेरे को कम से कम 5 साल लगेंगे। तो उनको रिवर्ट मिला कि आप इतनी अच्छी कंपनी चला रहे हैं, इतने पैसे, सब चीज़ें, तो आपको 5 साल कैसे लगेंगे। तो रतन टाटा जी ने जवाब दिया कि आप गाड़ी खरीदने की बात कर रहे हो, मैं BMW ब्रांड खरीदने की बात कर रहा हूँ। तो सल्यूट है यार ऐसी सोच के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो